Hello students. So students, today we are going to start a new chapter, that is chapter number 6 of your class 10th math book, and the name of the chapter is triangles. Okay, so student, in the class 9th also you have studied one chapter and the name of the chapter was triangle. Okay, I think that was chapter number 7 of your NCERT math book. Okay, so in that 9th class we have studied the congruency of triangle. Okay, but in class 10th we will study the similarity of the triangles. Okay, what we will study? The similarity of the triangle. So before starting the chapter, we should know what the things we are going to study in this chapter. Okay, so first thing we have to study about what are the similar figure. Okay, what are the similar figures? Similar figures. Okay, second thing, we have to study similar triangle. Okay, what is similar triangle? Okay, third, we will study the criteria of similar regular polygons. Okay, similar regular polygons. Okay, fourth is basic proportionality theorem. Okay, basic proportionality theorem. And this theorem is also known as Thales theorem, which is very important. And it always comes in the board's examination of 4 marks. Okay, that's why I'm making star. Okay, fifth is criteria of similar triangle. Okay, criteria of similar triangles. Okay, after that we will study Pythagoras theorem. ठीक है, and in the Pythagoras theorem and basic proportionality theorem we will study the actual theorem as well as its converse. Okay, so in basic proportionality theorem there was 2 theorem. One is basic proportionality theorem and the another one will be its converse. Similarly, the Pythagoras theorem and its converse. Okay, these much things we will study in this chapter, student. So student, as you know that CBSE has deleted some portion from each and every chapter. Okay, almost from every chapter the syllabus is deleted. So from this chapter, that is chapter number 6 of your class 10th mathematics book, there are few topics which is deleted, like area of similar triangle. This is deleted as per the new syllabus of this session. Okay, so I have written according to the new syllabus. Okay, earlier there was the one more theorem was there, that is area of similar triangle, but in this, for this session it is removed. Okay, so first we should know what we are going to study in this chapter. So first we will study about similar figures, then we will study about similar triangles, then we will study about criteria of similar regular polygons, then we will study basic proportionality theorem, that is Thales theorem. After that we will study criteria of similar triangle, then we will study Pythagoras theorem. Okay, these two theorem, that is 4th and 6th, are very important and it always comes in the board's examination. So that's why I make it star. Okay, so first you note down, student. After that I will tell you what are similar figures. Okay, so please note down it. So student, our first topic of this chapter is similar figures. Okay, so what do you understand by similar, student? The similar means same shape. Okay, I'm going to repeat again, the similar means same shape. Okay, so similar means same shape. So what can we define of similar figure? The figure
the figures which have same shape are known as similar figures. ठीक है, ऐसे फिगर जिनका जो शेप हो वो क्या हो, सेम हो, ऐसे फिगर्स को क्या बोलते हैं, सिमिलर फिगर्स. ठीक है स्टूडेंट, इन क्लास नेंथ यू हैव हर्ड अबाउट कॉन्ग्रुएंट फिगर्स. सो कॉन्ग्रुएंट फिगर्स में क्या था, ऐसे फिगर जिनका शेप भी सेम हो और साइज भी सेम हो, तो ऐसे फिगर को हम लोग कॉन्ग्रुएंट फिगर्स बोलते हैं. लेकिन सिमिलर फिगर के केस में बस शेप अगर सेम है, शेप मतलब कि कैसा दिखता है, अगर दो फिगर सेम दिखते हैं तो वो सिमिलर कहलाते हैं. ठीक है, तो फॉर सिमिलैरिटी वी नीड एटलीस्ट वन थिंग, दैट इज सेम शेप. ओके, सेम शेप, ऐसे फिगर जिनका शेप सेम हो उनको बोलते हैं सिमिलर. ठीक है, लाइक फॉर एग्जांपल दीज टू आर सर्कल और इनको देख के पता चल रहा है कि ये सर्कल है, लेकिन इनका साइज अलग अलग है, इनका साइज अलग अलग है लेकिन शेप इनका सेम है, तो ये दोनों फिगर क्या कहलाएंगे आपस में, सिमिलर फिगर. ठीक है, सिमिलर फिगर मतलब ये हुआ स्टूडेंट कि उनका वो देखने में एक जैसे हो, अगर एक सर्कल है तो दूसरा भी सर्कल हो, एक ट्रायंगल है तो दूसरा भी ट्रायंगल हो, एक रेक्टेंगल है तो दूसरा भी रेक्टेंगल हो. अंडरस्टैंड, सो सिमिलर फिगर मींस द फिगर व्हिच हैव सेम शेप आर नोन एज सिमिलर फिगर. ठीक है, वन मोर एग्जांपल आई कैन ड्रॉ, लाइक वन ट्रायंगल इज लाइक दिस एंड द स्मॉल ट्रायंगल इज लाइक दिस. ठीक है, दिस इज ऑल्सो सिमिलर. सिमिलरली वन रेक्टेंगल इज लाइक दिस एंड द अदर रेक्टेंगल इज लाइक दिस, दिस आर ऑल्सो सिमिलर फिगर. ओके, तो सिमिलर फिगर के लिए हमें बस एक चीज देखना होता है, दैट इज शेप. अगर शेप सेम है तो वो सिमिलर है, अगर शेप सेम नहीं है तो वो सिमिलर नहीं है. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक सर्कल बनाऊ, फॉर एग्जाम्पल आई हैव ड्रॉन अ सर्कल एंड आई हैव ड्रॉन अ ट्रायंगल. ठीक है, सपोज आई हैव ड्रॉन अ सर्कल एंड आई हैव ड्रॉन अ ट्रायंगल एंड समबडी आस्क यू, टेल मी वेदर दीज टू फिगर आर सिमिलर और नॉट, तो यू विल से नो, दीज टू फिगर विल नॉट बी सिमिलर बिकॉज द शेप ऑफ बोथ द फिगर आर नॉट सेम. ठीक है, एक सर्कल और एक ट्रायंगल है तो ये दोनों सिमिलर नहीं होंगे. सिमिलर तब होते हैं जब दोनों क्या हो, सेम शेप के हो. अगर एक ट्रायंगल है तो दूसरा भी ट्रायंगल हो, एक सर्कल हो तो है तो दूसरा भी सर्कल ही हो. ठीक है, तो ये सारे जो एग्जांपल मैंने ड्रॉ किए स्टूडेंट, दीज आर द एग्जांपल ऑफ सिमिलर फिगर एंड दिस इज नॉट, दीज टू फिगर आर नॉट सिमिलर. ओके, आर नॉट सिमिलर. ठीक है, These two figure are not similar. क्योंकि similar figure के लिए shape जो होना चाहिए वो same होना चाहिए. And in this figure, in the above figure, that is circle, these two will be similar because shape is same. Triangle, because shape is same. And rectangle, shape is same. So when you will define a figure is similar, then you will say any figure which have same shape are known as similar. ठीक है, रेक्टेंगल के साथ सिमिलर होगा, ट्रायंगल के साथ सिमिलर होगा, सर्कल के साथ सिमिलर होगा, स्क्वायर के साथ सिमिलर होगा, एंड सो ऑन. ठीक है, तो फर्स्ट यू राइट इट एंड यू ड्रॉ दिस एग्जांपल. ओके, बस इतना याद रखना, सिमिलर फिगर वी नीड एटलीस्ट सेम शेप. हम लोग बस यही देखते हैं कि शेप सेम है कि नहीं, अगर शेप सेम है तो सिमिलर होगा, शेप सेम नहीं है तो सिमिलर नहीं होगा. ठीक है, तो दिस इज द definition of similar figures. Okay, one more thing I want to tell you student, that is what are congruent figure student, you know na congruent figure, what you understand by congruent figure means same shape प्लस सेम साइज. ठीक है, कॉन्ग्रुएंट फिगर मींस सेम शेप एंड सेम साइज, मतलब कॉन्ग्रुएंट फिगर के लिए शेप भी सेम होना चाहिए
और साइज भी सेम होना चाहिए, तो इससे एक कंक्लूजन निकलता है कि जितने भी कॉन्ग्रुएंट फिगर्स होते हैं वो सिमिलर होते हैं, ठीक है। ऑल कॉन्ग्रुएंट फिगर्स आर सिमिलर टू ईच अदर, बट ऑल सिमिलर फिगर आर नॉट नीड टू बी कॉन्ग्रुएंट टू ईच अदर। मतलब कि कॉन्ग्रुएंट है तो सिमिलर होगा, लेकिन अगर सिमिलर है तो कॉन्ग्रुएंट होगा ये कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि सिमिलर केस में हम लोग केवल शेप देखते हैं, हमको साइज से मतलब नहीं है, हमने बस शेप देखा, शेप अगर मैच कर रहा है तो सिमिलर है, और अगर शेप मैच नहीं कर रहा है तो सिमिलर नहीं है। तो कॉन्ग्रुएंट फिगर के अंदर ही सिमिलर फिगर की देखो प्रॉपर्टी आ गई, कॉन्ग्रुएंट फिगर के अंदर ही सिमिलर फिगर की क्या प्रॉपर्टी होती है कि उनका शेप सेम होता है, तो इसीलिए जितने भी कॉन्ग्रुएंट फिगर होते हैं दैट आर सिमिलर टू ईच अदर। तो यहां से आप नोट लिखोगे, नोट में क्या लिखोगे, ऑल कॉन्ग्रुएंट फिगर्स आर सिमिलर टू ईच अदर, ठीक है, ऑल कॉन्ग्रुएंट फिगर आर सिमिलर टू ईच अदर, पहला पॉइंट। एंड दूसरा पॉइंट ये होगा, ऑल सिमिलर फिगर मे और मे नॉट टू बी और मे नॉट बी कॉन्ग्रुएंट। ओके, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट इज दैट ऑल कॉन्ग्रुएंट फिगर आर सिमिलर टू ईच अदर, क्योंकि जितने भी कॉन्ग्रुएंट फिगर होंगे आपस में वो आपस में सिमिलर भी होंगे, लेकिन जितने भी सिमिलर फिगर हैं वो कॉन्ग्रुएंट हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते हैं, तो हम श्योर नहीं कह सकते। अगर साइज सेम हुआ तो सेम कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, अगर साइज सेम नहीं हुआ तो कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे, ठीक है। सो दैट्स व्हाई वी से ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑल कॉन्ग्रुएंट फिगर आर सिमिलर टू ईच अदर बट ऑल सिमिलर फिगर्स आर नॉट नीड टू बी कॉन्ग्रुएंट टू ईच अदर। ओके, सो दीज टू वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स व्हिच यू कैन राइट फ्रॉम दिस बोर्ड। ओके, सिमिलर फिगर के लिए बस आपको इतना देखना है कि शेप सेम होना चाहिए, और कॉन्ग्रुएंट के लिए शेप भी सेम होना चाहिए और साइज भी सेम होना चाहिए। तो कॉन्ग्रुएंट के अंदर ही सिमिलर फिगर की प्रॉपर्टी आ गई, इसका मतलब ऑल कॉन्ग्रुएंट फिगर आर सिमिलर टू ईच अदर बट ऑल सिमिलर फिगर आर नॉट नीड टू बी कॉन्ग्रुएंट टू ईच अदर। ओके, हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। ओके, सो दिस इज द बेसिक थिंग ऑफ सिमिलर फिगर। ओके, ट्रायंगल हमेशा ट्रायंगल से सिमिलर होगा, सर्कल हमेशा सर्कल से सिमिलर होगा, रेक्टेंगल हमेशा रेक्टेंगल से सिमिलर होगा। ओके, मीन्स उनका शेप जो होना चाहिए वो सेम होगा, ठीक है। साइज तो कुछ भी हो सकता है, बराबर भी हो सकता है और बराबर नहीं भी हो सकता है, बस आपको शेप देखना है सिमिलर के केस में। कॉन्ग्रुएंट के केस में दोनों देखते हैं, शेप भी और साइज भी, लेकिन सिमिलर के केस में केवल हम लोग शेप देखते हैं, ठीक है। तो दीज आर द डेफिनेशन ऑफ सिमिलर फिगर एंड द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ओके, सो आई होप इट इज क्लियर टू यू। नाउ सिमिलर फिगर स्टूडेंट वी हैव understood, okay? So, exercise 6.1 you can already solve, okay? What is exercise 6.1? All circles are, see, in 6.1 there are fill in the blanks type question and second question is give the example of pair of similar figures and non-similar figures and third is we have to tell these are similar or not, okay? So, what you will say student, first question is fill in the blanks. So fill in the blanks you can do by yourself whatever thing I taught you. I can solve one or of two question of question number one, that is, see what is the question number one of exercise 6.1? Fill in the blanks using the correct word. Okay, all circles are, ठीक है, पहले question के पहले part में का एक fill in the blanks है कि all circles are, bracket में दिया है congruent or similar. तो आपको अभी मैंने बताया ना, जितने भी circle होते हैं वो आपस में क्या होंगे, similar. वो कॉन्ग्रुएंट क्यों नहीं होंगे, क्योंकि उनके साइज के बारे में हमको नहीं पता, लेकिन शेप के बारे में पता है कि सभी सर्कल सर्कल ही हैं, तो उनका शेप सेम है तो वो हमेशा क्या होंगे, सिमिलर, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट इज डन। सिमिलरली ऑल स्क्वायर्स आर अगेन सिमिलर, ऑल स्क्वायर्स आर अगेन सिमिलर, क्योंकि स्क्वायर अगर लोगे आप तो स्क्वायर छोटा भी ले सकते हो, आप बड़ा भी ले सकते हो, तो साइज तो वेरी करेगा लेकिन शेप तो सेम रहेगा ना, स्क्वायर का स्क्वायर है तो स्क्वायर ही रहेगा, सो दैट्स व्हाई ऑल स्क्वायर्स आर ऑल्सो सिमिलर। थर्ड वन इज ऑल इक्विलेटरल ट्रायंगल्स आर सिमिलर, ओके,
ऑल इक्विलेटरल ट्रायंगल्स आर आल्सो सिमिलर. जब आप आइसोसेलेस ट्रायंगल लोगे तो दूसरा भी क्या होना चाहिए, आइसोसेलेस ट्रायंगल. साइज वेरी कर सकता है, लेकिन अगर एक आइसोसेलेस है तो दूसरा भी आइसोसेलेस ही होगा. एक रेक्टेंगल एक इक्विलेटरल है तो दूसरा भी इक्विलेटरल ही होगा, बस साइज अलग अलग हो सकते हैं. ठीक है, अब देखो एक चीज स्टूडेंट आपको बताना है, इसे बहुत इंपॉर्टेंट है. क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ टू रेगुलर पॉलीगन. ओके, सो आई कैन राइट क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ टू पॉलीगन्स. ओके, क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ टू पॉलीगन्स. ठीक है, सो व्हाट आर द क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ टू पॉलीगन्स. सो आई विल राइट फर्स्ट देन आई विल एक्सप्लेन यू. ठीक है, फर्स्ट थिंग इज दैट, फर्स्ट क्राइटेरिया इज दैट देयर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल. देयर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल. Corresponding angles are equal. And the second is their corresponding sides are in same ratio means proportional. ठीक है, proportional. So what are the criteria of similarity of two polygons? For दो polygon आप जानते हो ना कि ऐसे figure जिनमें ऐसे close figure जिनमें तीन या तीन से ज्यादा लाइन सेगमेंट हो. और सबसे छोटा पॉलीगन क्या होता है, ट्रायंगल. उसके बाद क्वाड्रिलेटरल, देन पेंटागन, देन हेक्सागन, देन हेप्टागन एंड सो ऑन. ठीक है, तो व्हाट इज द क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ टू पॉलीगन्स. दो पॉलीगन सिमिलर कब होंगे, जब देयर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल. ओके, देयर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल एंड देयर कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स आर इन सेम रेशियो. अब इसका कॉरेस्पॉन्डिंग का मतलब क्या स्टूडेंट, अब मुझे कोई पॉलीगन लेना है. मान लो तो मान लो मैंने एक छोटा सा पॉलीगन लिया, फॉर एग्जांपल एग्जांपल लिया मैंने ट्रायंगल, बिकॉज ट्रायंगल इज द स्मॉलेस्ट पॉलीगन. ठीक है, सपोज आई हैव टेकन टू ट्रायंगल एंड ट्रायंगल इज आल्सो नोन एज पॉलीगन. ठीक है, ठीक है, व्हेन दीज टू ट्रायंगल विल बी सिमिलर टू ईच अदर, सो अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट केस their corresponding angles are equal. Corresponding means इस triangle में जैसा angle A है वैसा इस triangle में angle D है. Similarly इस triangle में जैसा angle B है वैसा इसमें E है, और जैसा इसमें C है वैसा इसमें F है. तो अगर इस triangle का A इसके D से equal हो, इसका B इसके E से equal हो, and इसका C इसके F से equal हो, तो और इन दोनों के corresponding sides का जो ratio हो क्या हो, same हो, तो ये दोनों triangles क्या होंगे, similar. So what we will write, if angle A will be equal to angle D, angle B will be equal to angle E, angle C will be equal to angle F. ठीक है, corresponding angle आपस में equal हो गए and the corresponding sides are in same ratio. मतलब कि इनके corresponding side का जो ratio होगा वो same होगा. Means AB upon, अगर इसका AB लोगे तो इसका क्या लोगे, DE. Ratio लेना है ना, तो AB by DE. Similarly BC upon EF. Similarly AC by DF. अगर ये दो केस follow कर रहा है, so it means that these two triangles are similar. Then we will write, then triangle ABC will be
similar to triangle DEF, and this symbol is known as symbol of similarity. ठीक है, symbol of similarity. ठीक है, देखो congruent का आपको पता है साइन, congruent का सिंबल ऐसे होता था, ऐसे करके दो लाइन नीचे, तो सिमिलैरिटी में ये दो लाइन हटा दोगे तो जो सिंबल बचा वही उसका सिंबल हो गया सिमिलैरिटी का. ठीक है, तो द सिंबल ऑफ सिमिलैरिटी इज दिस. ठीक है, तो इससे कंडीशन हमें ये पता चला, टू ट्रायंगल टू पॉलीगन्स विल बी सिमिलर व्हेन देयर करस्पोंडिंग एंगल्स आर इक्वल एंड देयर द रेशियो ऑफ देयर करस्पोंडिंग साइड्स आर प्रोपोर्शनल. मींस करस्पोंडिंग साइड्स का जो रेशियो है वो आपस में क्या है, इक्वल. जो रेशियो ए बी बाई डी का होगा वही रेशियो बी सी बाई ई एफ का होगा, वही रेशियो ए सी बाई डी एफ का होगा. ठीक है, तो ये क्राइटेरिया होता है. ठीक है, सो आपको याद रखना है कि दो फिगर दो पॉलीगन सिमिलर तभी होते हैं जब उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो पहला, और दूसरा द रेशियो ऑफ द करस्पॉन्डिंग साइड्स आर ऑल्सो इक्वल. द रेशियो ऑफ द करस्पॉन्डिंग साइड्स आर ऑल्सो इक्वल बोलो या प्रपोर्शनल बोलो, दोनों बात सेम है. ठीक है, तो दीज टू पॉइंट यू शुड रिमेंबर अबाउट द क्राइटेरिया ऑफ टू सिम टू पॉलीगन्स, दैट इज द क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ टू पॉलीगन्स आर फर्स्ट that their corresponding angles are equal and the second is the ratio of their corresponding sides are proportional. अगर ये दो केस होगा तो दो पॉलीगन्स आपस में क्या होंगे, सिमिलर. ठीक है, अब ध्यान दो, दो पॉलीगन सिमिलर हैं इसका ये मतलब हुआ स्टूडेंट, ये क्राइटेरिया तब वैलिड होता है जब दोनों पॉलीगन्स में सेम नंबर ऑफ साइड होंगे. ठीक है, सेम नंबर ऑफ साइड है पॉलीगन, मान लो आप ले रहे हो, मैंने अभी बोला ना ट्रायंगल को आप क्वाड्रिलेटरल से कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि ट्रायंगल का शेप अलग होता है, क्वाड्रिलेटरल का शेप अलग होता है, और दोनों क्या होते हैं, पॉलीगन. तो जब भी आप दो पॉलीगन लोगे और उनको आप सिमिलर दिखाओगे तो पहली चीज आपको ये देखना है कि उन दोनों में सेम नंबर ऑफ साइड्स हैं कि नहीं. आप ट्रायंगल को पेंटागन से कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि ट्रायंगल में तीन साइड होती है, पेंटागन में पांच होती है, तो ऑब्वियसली वो सिमिलर नहीं होंगे. सिमिलर कब होंगे, जब दोनों में सेम नंबर ऑफ साइड हो और ये दोनों कंडीशन फॉलो करे. ठीक है, तो यहां पे आप एक चीज याद रखना, we must see the number of sides in polygons. Okay, we must see the number of sides in polygon. मतलब कि पहले ये देखना है कि दोनों में, ये दोनों तो बाद में आएगा ना, जब पहले आप ये देखोगे कि पहले उन दोनों में नंबर ऑफ साइड सेम है कि नहीं. अगर नंबर ऑफ साइड सेम ही नहीं होगी तो ये क्राइटेरिया लगेगा ही नहीं क्योंकि वो सिमिलर होंगे ही नहीं, क्योंकि एक में तीन साइड है एक में चार साइड है तो कंपेयर कैसे करोगे, नहीं कर पाओगे. ठीक है, तो ये दोनों कंडीशन आपको वैलिड वहां होगी जब दोनों में सेम नंबर ऑफ साइड होंगे, पहले आप ये देख लेना. उसके बाद वो दोनों आपस में सिमिलर तभी होंगे जब उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो और उनके करस्पॉन्डिंग साइड सेम रेशियो में हो. और मैंने अभी आपको बताया ट्रायंगल को ट्रायंगल के साथ कंपेयर करोगे, क्वाड्रिलेटरल को क्वाड्रिलेटरल के साथ, सर्कल को और पेंटागन को पेंटागन के साथ. ठीक है, ये सारे पॉलीगन्स है. सर्कल हमारा पॉलीगन नहीं होता है बिकॉज सर्कल में कोई भी लाइन सेगमेंट यूज नहीं होता है. ठीक है, सर्कल सारे सर्कल आपस में सिमिलर होंगे लेकिन सर्कल पॉलीगन नहीं होता है, इतना याद रखना. ठीक है, वो तो मैंने सिमिलर फिगर बताया था ना, तो फिगर तो कुछ भी हो सकता है, फिगर सर्कल भी हो सकता है, ट्रायंगल भी हो सकता है, क्वाड्रिलेटरल भी हो सकता है, पॉलीगन भी हो सकता है, एंड फिगर कैन बी डन. ठीक है, तो जब पॉलीगन को आप, वैसे तो ये बस एक डेफिनेशन है, आपको इसको याद रखना है, इसका उतना यूज नहीं है पॉलीगन्स का, बस आपके इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए. दैट इज टू सिमिलर टू पॉलीगन्स विल बी सिमिलर व्हेन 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 देयर करस्पॉन्डिंग एंगल्स विल बी इक्वल एंड द सेकेंड थिंग द रेशियो ऑफ देयर करस्पॉन्डिंग साइड्स आर प्रोपोर्शनल. ठीक है, और ये दोनों क्राइटेरिया तब लगता है जब दोनों में सेम साइड हो. साइड ही सेम नहीं होगा तो कंडीशन क्या लगाओगे. ठीक है, तो पहले तो आप ये देख लोगे कि आप कंपेयर किससे कर रहे हो, आप ट्रायंगल को क्वाड्रिलेटरल से तो कंपेयर नहीं कर रहे हो. अगर आप ट्रायंगल को क्वाड्रिलेटरल से कंपेयर कर रहे हो तो वो सिमिलर कभी नहीं होगा क्योंकि ट्रायंगल में तीन साइड क्वाड्रिलेटरल में चार साइड. तो ये दोनों कंडीशन देखना वहां पर है कि जब दोनों में सेम नंबर ऑफ साइड हो, उसके बाद आप देखो कि क्या दोनों के एंगल सेम है और क्या उनके साइड सेम रेशियो में है या नहीं. ठीक है, तो दीज आर द क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ टू पॉलीगन्स. ओके, फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूं, two polygons will be similar when first case when their corresponding angles are equal and the second case when
the ratio of their corresponding sides are proportional. Okay, and triangle is also the polygon. Okay, so अब ये मत बोलना आपने polygon लिखा है और आपने triangle बनाया है. Triangle is also a polygon and triangle is the smallest polygon. ठीक है, triangle सबसे छोटा polygon होता है. ठीक है, और सिमिलर तभी होगा जब उनका शेप सेम होगा. ट्रायंगल का ट्रायंगल के साथ, क्वाड्रिलेटरल का क्वाड्रिलेटरल के साथ, सर्कल का सर्कल के साथ. और अगर पॉलीगन्स को आपको सिमिलर दिखाना है तो दो केस आपको बताया है मैंने कि देयर एंगल्स आर इक्वल एंड देयर कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स आर प्रोपोर्शनल. ओके, सो बेसिकली स्टूडेंट दीज आर द बेसिक इंफॉर्मेशन अबाउट सिमिलर फिगर एंड द क्राइटेरिया ऑफ टू सिमिलर पॉलीगन्स. ओके, after this student we will start the condition of similarity of triangles. Okay, so student the main topic is similarity of triangles. In this chapter we have to focus on similarity of triangles only. Okay, because the name of the chapter is triangles, so that's why in this chapter we are dealing with the similarity of triangles. Okay, so whatever conditions are I have given for you for the polygon, same will be for the similarity of triangle, because triangle is also a polygon. ठीक है, so what we will write student, two triangles are similar if first their corresponding angles are equal, and the second that their corresponding sides are in same ratio. Okay, same ratio means proportional. Proportional. ठीक है, so whatever condition I have written for the polygon, same we will apply for the triangles. Two triangles will be similar when, first case when their corresponding angles are equal, and the second case when their corresponding sides are in the same ratio. For example, if I have drawn two triangles like this, okay, suppose this is triangle ABC and this is triangle DEF, so these two will be similar when, if angle A will be equal to angle E, angle B will be equal to angle A will be equal to angle D, sorry. Okay, this angle will be equal to this angle B, that is B is equal to angle E, and angle C is equal to angle F, and the ratio of corresponding side are in same ratio. Okay, so AB upon DE equal to BC upon EF equal to AC upon DF, then triangle ABC will be similar to triangle DEF. ठीक है, दो ट्राइंगल सिमिलर कब होंगे, when their corresponding angles are equal. Corresponding angle means जैसा इस ट्राइंगल में एंगल A है वैसा इसमें D है, जैसा इसमें B है वैसा इसमें E है, और जैसा इसमें C है वैसा इसमें F है. अगर ऐसा है और उनके corresponding sides का ratio same है, corresponding sides के ratio same है का मतलब कि उनके corresponding sides आपस में क्या है, proportional, that is AB by DE is equal to BC by EF is equal to AC by DF, then these two triangle will be similar. ठीक है, तो same ही case मैंने बताया था polygon के लिए भी कि दो polygon similar तब होते हैं जब उनका corresponding angle same हो और उनके corresponding sides का ratio same हो. तो ये आपको याद रखना है student, दो triangles similar तभी होते हैं when their corresponding angles are equal,
एंड द रेशियो ऑफ द करस्पॉन्डिंग साइड्स आर इक्वल, ओके, आर इक्वल या प्रोपोर्शनल, बोथ आर सेम, ठीक है। तो ये दो कंडीशन आपको याद रखनी है स्टूडेंट, कि अगर आपसे पूछे व्हाट आर द कंडीशन ऑफ सिमिलैरिटी ऑफ टू ट्रायंगल्स, सो टू ट्रायंगल्स विल बी सिमिलर इफ देयर करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल एंड देयर करस्पॉन्डिंग साइड्स आर इन सेम रेशियो, ठीक है। नाउ स्टूडेंट वन मोर थिंग आई वॉन्ट टू टेल यू, दैट इज वेन टू द करस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ टू ट्रायंगल आर इक्वल, वेन द करस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ टू ट्रायंगल्स आर इक्वल, सो दैट टाइप ऑफ ट्रायंगल आर नोन एज इक्वी एंगुलर ट्रायंगल, ओके, इक्वी एंगुलर ट्रायंगल, ठीक है। आई विल टेल यू, दैट इज इफ what I will write, if the corresponding angles, if the corresponding angles of two triangles are equal, then these triangles are known as equiangular triangles, okay, बहुत important है। अगर किसी दो ट्रायंगल के करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं, तो ऐसे ट्रायंगल्स को बोलते हैं इक्वल एंगुलर ट्रायंगल्स, ओके। और स्टूडेंट इक्वल एंगुलर ट्रायंगल हमेशा आपस में सिमिलर होते हैं, ठीक है, इक्वी एंगुलर ट्रायंगल हमेशा आपस में सिमिलर होते हैं, सो दैट्स व्हाई, सो इक्वी एंगुलर triangles are also similar to each other, ठीक है, so equiangular triangles are also similar to each other। तो अब ध्यान दो, हमने criteria जो पढ़ा था similarity का of two triangles, क्या पढ़ा था, कि दोनों के corresponding angles same हो और उनके corresponding sides का ratio भी same हो। तो अभी हमने जाना कि corresponding angle जब सेम हो जाता है तो वो triangles equiangular हो जाते हैं, और अगर equiangular है तो similar भी हो जाएंगे। तो इसका ये मतलब हुआ कि अगर condition में से कोई एक condition follow करती है तो दूसरी automatically follow करेगी, मतलब कि जब corresponding angle equal होंगे तो corresponding sides का ratio भी equal होगा, या अगर corresponding sides का ratio equal है तो उनके corresponding angle भी equal होंगे। तो यहां से हम ये कह सकते हैं कि इफ suppose I have drawn two triangle again, ABC and DEF, and if angle A will be equal to angle D, angle B will be equal to angle E, and angle C is equal to angle F, इनके corresponding angles आपस में equal हैं, corresponding angles equal हैं, तो ये दोनों ट्रायंगल इक्वी एंगुलर हो गए, और अगर इक्वी एंगुलर है सो देन ट्रायंगल एबीसी विल बी सिमिलर टू ट्रायंगल डीईएफ, और अगर दोनों सिमिलर हो गए स्टूडेंट, तो अगर सिमिलर है तो करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो भी सेम होगा, तो हम लोग कह सकते हैं ए बी अपॉन डी विल बी इक्वल टू बी सी अपॉन ई एफ विल बी इक्वल टू ए सी अपॉन डी एफ, ठीक है। तो कहने का ये मतलब है दो ट्रायंगल अगर इक्विएंगुलर हैं तो वो सिमिलर होंगे, और अगर सिमिलर हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो तो सेम होगा ही, क्योंकि मैंने अभी बताया दो ट्रायंगल अगर सिमिलर हैं तो करस्पॉन्डिंग एंगल भी इक्वल होते हैं और करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो भी इक्वल होता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो दोनों कंडीशन हमने पढ़ा है स्टूडेंट, पहला कि करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होते हैं,
अगर corresponding angle equal है तब भी दो triangle similar हो जाएंगे क्योंकि दोनों triangle equiangular बन जाएंगे, और अगर corresponding sides का ratio equal है तब भी दोनों triangle क्या हो जाएंगे similar, और अगर similar है तो corresponding angle भी equal होंगे। समझ में आया? तो आपको अगर दो triangle कहीं दिए हुए हो और कहा जाए कि ये दोनों similar हैं, तो वहां से आप दो condition निकाल सकते हो, क्या कि उनके corresponding angle equal होंगे और corresponding side का ratio भी equal होगा। ठीक है, मतलब कि ट्रायंगल की सिमिलैरिटी प्रूव करने के लिए अगर दोनों में से कोई एक कंडीशन भी वैलिड हो जाती है तो दूसरी ऑटोमेटिकली हो जाएगी। समझ में आया? जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया कि दो ट्रायंगल्स की कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल थे, एंगल्स इक्वल हुए तो दोनों ट्रायंगल इक्वी एंगुलर बन गए, और अगर इक्वी एंगुलर बन गए तो वो क्या बन गए सिमिलर, और अगर सिमिलर बन गए तो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो तो इक्वल होगा ही, तो उनके कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल है। ऐसे ही मान लो यहां पर ऐसे दिया होता कि अगर corresponding sides का ratio equal है तब भी similar होते, तो ये पहला point आपने लिख लिया इस चार बना के, और दूसरा point इसके बाद ये लिखो, that is दूसरा point ये लिखो इसके बाद, पहला क्या लिखा था कि अगर corresponding angle equal है तो equiangular हो जाएगा और similar हो जाएगा तो ratio भी same होगा। इसी तरह दूसरा वाला क्या लिखोगे, दूसरा वाला if the corresponding sides of two triangles are in same ratio means proportional, then two triangles will be similar। ठीक है फॉर एग्जाम्पल लेट वन ट्राइंगल इज ट्राइंगल एबीसी, सेकेंड ट्राइंगल इज ट्राइंगल DEF, ठीक है, वन इज ABC एंड सेकेंड इज DEF, एंड इफ AB बाई DE इज इक्वल टू BC बाई EF इज इक्वल टू AC बाई DF, अगर दो ट्राइंगल की corresponding side इसमें AB तो इसमें DE, इसमें BC तो इसमें EF, और इसमें AC और तो इसमें DF, अगर ये ऐसा है उनके corresponding sides का ratio equal है, then triangle ABC will be similar to triangle DEF। ठीक है, अगर corresponding sides का ratio equal है तो वो triangle similar हो गए, और अगर similar हो गए तो उनके corresponding angle तो equal होंगे ही, hence अगर similar हो गए तो उनके corresponding angles will be equal, hence corresponding angles will be equal, और corresponding angle क्या है, angle A will be equal to angle D, angle B will be equal to angles E, and angle D will be equal to angle C will be equal to angle F। ठीक है, one more time I can write, angle A equal to angle D, angle B equal to angle E, and angle C equal to angle F। तो आप देख रहे हो स्टूडेंट, अगर दोनों कंडीशन में से कोई एक कंडीशन भी हो जा रही है तो ट्राइंगल सिमिलर हो जा रहा है, अगर दो ट्राइंगल के कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल सिमिलर हो जा सॉरी अगर दो ट्राइंगल के कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जा रहे हैं तब भी ट्राइंगल सिमिलर हो जा रहा है, और अगर दोनों ट्राइंगल के कॉरेस्पॉन्डिंग साइड भी क्या हो जा रही है इक्वल तब भी वो ट्राइंगल सिमिलर हो जा रहे हैं। तो फॉर द सिमिलैरिटी ऑफ टू ट्राइंगल्स, इफ एनी वन ऑफ टू क्राइटेरिया सेटिस्फाई, देन द अदर विल ऑटोमेटिकली सेटिस्फाई। कहने का ये मतलब है अगर एक सेटिस्फाई कर रहा है तो दूसरा ऑटोमेटिकली सेटिस्फाई करेगा क्योंकि ट्राइंगल सिमिलर हो जाएगा, अगर दो ट्राइंगल के एंगल्स करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं तो दो ट्राइंगल सिमिलर हो गए, और अगर सिमिलर हो गए तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होगा, या अगर दो ट्राइंगल के करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल है तो ट्राइंगल सिमिलर होगा, और अगर ट्राइंगल सिमिलर होगा तो करस्पॉन्डिंग एंगल भी क्या होंगे इक्वल। ठीक है, तो दो जो कंडीशन है ना दोनों में से कोई एक भी अगर वैलिड हो जाएगी
तो दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर हो जाएंगे। इतना कुछ बताने का यही पर्पस था, ठीक है। इसके लिए नेसेसरी कंडीशन नहीं है, अगर एक होगी तो दूसरी ऑटोमेटिकली हो जाएगी। अगर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है तो ट्रायंगल सिमिलर हो गया, और ट्रायंगल अगर सिमिलर हो गया तो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो इक्वल होगा ही होगा, ठीक है। देखो सिमिलर अगर है दो फिगर, दो पॉलीगन या दो ट्रायंगल सिमिलर है, तो सिमिलर अगर है तो दो चीज तो होगा, उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होंगे और उनके कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो प्रोपोर्शनल होगा या इक्वल होगा। लेकिन अगर आपको प्रूफ करना है कि दो ट्रायंगल सिमिलर हैं, तो अगर उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो जाए तो वो ऑटोमेटिकली सिमिलर हो जाएगा, और अगर सिमिलर हो जाएगा तो सिमिलर का आप जानते ही हो, सिमिलर केस में कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो भी इक्वल होता है, ठीक है। या अगर दो ट्रायंगल के कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो इक्वल है तो वो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे, और अगर दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे तो हम जानते हैं कि इक्वी एंगुलर ट्रायंगल को सिमिलर ट्रायंगल बोलते हैं, इसीलिए उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल भी क्या हो जाएंगे, इक्वल। तो ट्रायंगल का सिमिलर प्रूव करने के लिए अगर दोनों में से कोई एक कंडीशन वैलिड कर जाए तो दूसरा ऑटोमेटिकली वैलिड हो जाता है, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है कि अगर दो ट्रायंगल एबीसी और डीईएफ अगर सिमिलर हैं तो इनके एंगल्स आपस में कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होंगे, एंड इनके साइड कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो इक्वल होगा, मतलब AB upon D will be equal to BC upon EF will be equal to AC upon DF, automatically होगा। अगर ये दो ट्रायंगल सिमिलर हैं तो ये सारी चीजें होंगी, लेकिन ट्रायंगल को सिमिलर प्रूव करने के लिए दोनों में से कोई भी हो गया तो आप प्रूव कर दोगे। फिर से सुनो मेरी बात, अगर कोई दो ट्रायंगल सिमिलर हैं तो ये दोनों कंडीशन होंगी ही होंगी, ठीक है। लेकिन ट्रायंगल को आपको सिमिलर प्रूव करना है, जैसे कि कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करते हो, तो अगर दोनों में से इन दोनों में से कोई भी एक प्रूव कर दिए तो ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा, और अगर ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा तो दूसरा कंडीशन ऑटोमेटिकली प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब बताने का यही मतलब था, बस आपको याद रहना है कि दो ट्रायंगल सिमिलर हैं तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होंगे और कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो सेम होगा, ठीक है। और अगर प्रूव करना है तो प्रूव करने के लिए या तो उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल दिखा दो या कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल दिखा दो, ठीक है। सो स्टूडेंट, दिस इज द बेसिक इंट्रोडक्शन अबाउट सिमिलर फिगर, सिमिलर पॉलीगन्स, क्राइटेरिया ऑफ सिमिलर पॉलीगन्स एंड द क्राइटेरिया ऑफ सिमिलर ट्राइंगल, ओके। सो इन द नेक्स्ट वीडियो स्टूडेंट, आई विल टेल यू द बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थियरम, ओके। सो वट एवर थिंग आई टॉट यू विद द हेल्प ऑफ दैट यू कैन डू द एक्सरसाइज 6.1, ओके। सो रिमेनिंग थिंग वी विल कॉन्टिन्यू इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो। सो टिल देन स्टूडेंट्स, हैव अ नाइस डे, टेक केयर, थैंक यू।